हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग कर रही हूँ मेरे अमेज़न की पार्सल की। जो मैंने ऑर्गेनिक हार्वेस्ट का फेस वॉश और एलोवेरा जेल मंगाया था वो आ गया है, तो मुझे लगा आपको भी दिखा देती हूँ। ये काफ़ी ट्रेंडिंग में था, ब्राइटनिंग फेस वॉश, तो ये मैंने मंगा लिया है अपने लिए। और इसके साथ ही मैंने एक एलोवेरा जेल मंगाया अपने लिए। देख के लगा कि क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा आई है। प्रोडक्ट रिव्यू मैं नेक्स्ट वीडियो में दूँगी। और मुझे लगा कि मैंने तो ये 2 चीज़ मंगाई थी, तीसरी चीज़ क्या है? तो ये तीसरी जो चीज़ है वो मुझे गिफ्ट आया है, ऑर्गेनिक शीट मास्क। तो मैं ये भी यूज़ करूँगी। मज़ा आ गया। देखो इसमें कैसे एक फ्लावर आ जाता है, बहुत ही क्यूट सा है। दोनों चीज़ें मैं रिव्यू नेक्स्ट वीडियो में करूँगी। थैंक यू, बाय बाय।